यह घटनाओं के वादित था प्रस्तुतता के आइन की पासदारी करते हुए जनाब के वकार पुरतकस में इजाफे के लिए जो जो कर्तव्य होगा परस्कर अपनी बता और मिल्की और मिली सालमियत के लिए पेशरवाराना साजियाना खिदमात उन्होंने कोशिश मुल्की सामने हमारी रस्म नहीं बेशक है, लेकिन मैं उस रस्म के पीछे जो हदफ है वो मैं जानना चाहता हूँ ना कि मुल्क की बात कर रहे हैं, कौन सी मुल्क की बात कर रहे हैं। एक चीता किस्म का
کوٹلی اور چھوٹا سا ایسا نمائندہ ادارہ ہے جو واقعتاً اور واقعتاً صحافت کی ذمہ داریوں کی میزان پر پورا اترنے کا ہے. اس ادارہ کے پاس ایک منظم اور مربوط آئین ہے. اس کے جملہ احباب اور اصحاب اور اراکین کبھی کبھی اور کبھی بھی اپنی متعرق اور اپنی مقرر کا تحدود اور قیود سے کبھی بھی سرے کو انحراف نہیں کرتے اور نہ ہی تجاوز کرتے. اس اعتبار سے اس ادارہ کی کارکردگی اپنی مثال آپ دور افتادہ جگہ پر ہونے کے باوجود اس مختصر چھوٹے چیدہ مگر عظیم تر ادارہ نے صحافت کی دنیا میں ایسی درخشاں مثالیں قائم کی ہیں کہ بڑے بڑے مراکز نے ان کی کارروائی کو ان کی کارگزاری کو ہمیشہ تحسین کی نگاہ سے دیکھا ہے اور ان سے ان کے آئین کی کاپیاں منگوا کر اس کی اتباع کرتے ہوئے اپنے ہاں آئینی حدود کو متعین کیا. حالیہ عمومی طور پر صحافت کو چوتھے ستون کا درجہ دیا جاتا ہے. شاید میں کس قدر خام ہوں گا لیکن میں اس سے تھوڑا سا پہلو تہی کرتے ہوئے اسے ایک مرکزی ستون کا درجہ دیتا ہوں. وہ اس اعتبار سے کہ تین ستون مقننہ، عدلیہ اور انتظامیہ ان کے لیے قانونی طور پر دستوری طور پر مقرر کردہ متعین کردہ حدود ہے اور ان میں سے کوئی ادارہ بھی اپنی متعین حدود سے کبھی بھی تجاوز نہیں کر سکتا ماں سوائے عدلیہ کے جس کے پاس بھی قانونی طور پر ایکسٹرو موٹیو ایکشن لکھے جانے کا اختیار موجود ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم انصاف کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے اس بات کا جائزہ لیں تو ان تینوں اداروں کو اپنی خدمات انجام دینے کے عوض بہاری پر معاوضہ ادا کیا دے جبکہ یہ چوتھا ستون ایک ایسا ستون ہے جو رضاکارانہ طور پر اور بلا معاوضہ ہم وقت مستحق اور معاوضہ ہوتا ہے اور ہر کہیں ہوتا ہے. اس اعتبار سے ان کی خدمات کا اور ان کے کام کاج کا اور ان کی استعداد کار کا ہمیں بڑے کھلے دل سے اعتراف کرنا چاہیے. لہذا میں اس اعتبار سے انہیں ایک مرکزی ستون کا درجہ دینے میں یقیناً اپنے آپ کو حق بجانا تیار کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا سکتا ہے یہ بھی گزارش کیا جا سکتا ہے کہ یہ مرکزی ستون ہوتے ہوتے ایک چوک میں لگی ہوئی سرخ اور سبز پتیوں کا قانون مگر بھی یہ فرائض انجام دیتا ہے. جب کبھی ہمارے مقننہ، ہماری انتظامیہ یا ہماری عدلیہ اپنی حدود و قیود سے انحراف کر رہی ہوتی ہے یا کہیں کسی کوتاہی کا موجب بن رہی ہوتی ہے تو اس وقت جب کوئی نہیں بول رہا ہوتا تو کہیں سے کوئی صحابی یا کوئی سرخ پتی جلا کر اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ احباب، محترم، عظیم یا بزرگوار ذرا احتیاط، ذرا احتیاط. اور جب کبھی وہ کوئی رات سے ان پر سفر کر رہے ہوتے ہیں، اچھی طرف جا رہا ہوتا ہے، تو تحسین کرنے والا، اس کو سنانے والا، اس کو نمایاں کرنے والا اور پبلک کا اس پیغام کو پہنچانے والا اور شاہ سرخی بنا کر پیش کرنے والا بھی یہی ادارہ ہوتا ہے. آج آپ سب مہمان ہیں. آپ نے موسم کی شدت اور حدت میں سفری صعوبت کو برداشت کیا. آپ یہاں تشریف فرما ہوئے. یہاں کا مقامی باسی ہونے کے ناطے سے مجھ پر یہ فرض بنتا ہے کہ میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کروں. آپ نے یقیناً ان لوگوں کی دعوت پر سواد کرتے ہوئے یہاں تشریف لا کر ہمیں زیر بار احسان کیا ہے اور ہم آپ کے تہ دل سے ممنون ہیں اور مشکور. علی جا حضرات گرامی، ہم
روح زمین کے ایک ایسے خطے میں متمکن اور رہائش پذیر ہے جو ایک فریش پوائنٹ اور ایک پرمننٹ پرسن کا درجہ رکھا ہے. ہماری تاریخ قربانیوں کی لازوال تاریخ, ہماری تاریخ خون کے تپوں سے روشن تاریخ, اور برے صغیر میں بسنے والے مسلمانوں نے اپنے لیے تحریک آزادی سن 1857 میں چلائی, جبکہ مسلمان نے کشمیر میں اس سے بہت پہلے سن 1819 میں اس تحریک کا آغاز کر دیا. حضور والا, اگر تاریخ کا عمیق مطالعہ کیا جائے, تاریخ کے اوراق کو کھنگالا جائے, تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ کشمیر میں سن 1320 میں ایک بدھ مت کے پیروکار رنجن شاہ نے بلبل شاہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کرتے ہوئے صدر الدین کا اسلامی نام اختیار کر کے یہاں اسلامی حکومت کا آغاز کیا. 500 سال تک یہاں اسلامی فریدہ لہراتا رہا, اور ٹھیک 500 سال کے بعد سال 1819 میں ایک سازش کے تحت اور کچھ کمزوریوں کا استفادہ کرتے ہوئے پنجاب پر حکومت کرنے والے سکھوں اپنے ایک ہماری گلاب سنگھ کو یہاں کی پہاڑی ریاستوں کا مالک اور مختار بنا کر یہاں متعین کر دی. اس کی اس حکمرانی کے 5 سال بعد اگر تاریخ کو دیکھا جائے تو ہمیں اس بات کی خبر ہی ملتی ہے کہ خطہ پنچھ سے شمس خان مندیال اور خطہ پنچھ سے اس کے بھتیجے راج ولی خان نے اس اقتدار کے خلاف بھڑا ہو, اور ان کی انتباہ میں پنچھ ہی کے خطہ کے سردار سرد علی خان اور سردار ملی خان نے بھی قلعہ بغاوت بلند کی, حتیٰ کہ وہ شورش اس زور کو پہنچی, اس انتہا کو پہنچی کہ مہاراجا گلاب سنگھ کو اپنی افواج لے کر پدم سے نفیس وہاں کا رخ کرنا پڑا, اور ان سرداران کو گرفتار کر کے انہیں قتل کیا گیا اور ہماری زبان میں انہیں شہید کیا, ان کی کھالیں کھجوائیں گئی, ان کی کھالوں میں توفہ کرا گیا, اور ان کو عبرت کا نشان بنا کر درختوں کے ساتھ آویزاں کر دیا. آلیجا, آج ہمارے پاس بڑی بڑی کدتاور شخصیات موجود ہیں, سیاست کی بساط بڑی وسیع ہے, ہمارے پاس رنگ برنگ قسم کے طرح طرح کے نظریات رکھنے والے, طرح طرح کے خیالات رکھنے والے اور طرح طرح کا اظہار کرنے والے سیاستدان اور نمائندگان اور سربراہان موجود ہیں, مگر سب ہی نے زبانی کلامی دعوے کیے ہوں گے, نظریات کا پرچار کیا ہوگا, کسی ایک نے بھی سردار سرد علی خان اور سردار ملی خان کی سنت کو آج تک ادا نہیں کی. ہم پر وہ قرض ہے اور وہ قرض ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ ہم کبھی بھی ان کے اس خون ناحق سے قسم پوشی نہ کریں, اور اس کا بدلہ چکانے کے لیے اور خطہ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے ہم آگے بڑھتے چلے جائیں, اور اس کی خاطر گردنوں کی فصل کٹوانا پڑے تو ذرہ پر دلیری نہیں ہونی چاہیے. حضور والا, فنات بار آباد گرامی, میں شاید تھوڑا دور تری ابواب میں ہو جاؤں گا, اس لیے میں آپ نے زبان کو ذرا اختصار ادھر بولتے ہوئے ادھر آتا ہوں کہ میں نے جن ابواب کی طرف آپ کی توجہ دلائی اور ان کی سنت کے تحت میں نے اپنے قائدین کی توجہ جس طرف مبذول کروائی, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے لیے ایک موٹو طے پاتا ہے کشمیریوں کے لیے کہ آئین جوامت کا حق کوئی ہو بے بات, آئین جوامت کا حق کوئی ہو بے بات کی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روپائی, جو اللہ کے سپاہی ہوتے ہیں اور اللہ کے مظاہر ہوتے ہیں, اس کے راہ میں نکلنے والے ہوتے ہیں, وہ کبھی ڈوبے نہیں بنا کرتے, وہ میدان میں اترا کرتے ہیں اور شیر کی طرح بھیجا کرتے ہیں. اس لیے سیاست کی چھوٹی چھوٹی انیک تہوں میں اور اختلافی نوٹوں کی طرف بڑھنے کی بجائے ایک اجتماعی سوچ کی طرف جانا چاہیے.
हमें अपने बुजुर्ग कायदीन ने एक राह बताई थी जो हमारे लिए क्यादत की एक खूबसूरत शाहरा बनाने का काम करती है। अमानत, दयानत, शराफत, सदाकत। कोई फर्क किसी जमात का नुमाइंदा हो, उसका प्रचारक हो, उसका वर्कर हो, उसका मकामी अहदेदार हो, हुकूमती सरबराह हो, अपोजिशन में हो या हिस्से इकतदार में, अगर वो इन चार सिफात पर पूरा उतर सकता है, अगर वो इसके अहल है, तो हमें उसके बात को मानने में बात नहीं होना चाहिए, हमें उसका साथ निभाने में बात नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर हर कहीं जगह जगह गली गली हमारे खून की, हमारी हैसियतों की, हमारी इज्जतों की, हमारे माल और अमलाक की गोलियां लगी हुई हैं कि फलां चीज इतने लाख में बिक रही है, फलां इतने करोड़ में बिक रही है, फलां का गुट यह है, फलां का तौल यह है, अफसोस होता है कि हम शहीदों की सरजमीन से बचने वाले किस तरफ जा रहे हैं, हमें करना क्या चाहिए था, हमें जाना किस तरफ चाहिए था और हम अपने उस ज्यादा को खून पर किस से करेंगे। मैं आप अहबाब की राह में ज्यादा हायल नहीं रहना चाहता, मैं यहाँ का मुकामी बाशिंदा हूँ, सुबह शाम आप अहबाब से मेरी मुलाकात का सिलसिला जारी रहता है, हम आपस में तबादला ख्याल सुबह शाम कर सकते हैं, छोटी छोटी मजालस में हम इकट्ठे होते रहते हैं, मैं आपको सुनता रहता हूँ, आप भी सुनते रहते हैं। मैं अपने इस गुफ्तगू को सुबह इख्तिताम देते हुए एक बार फिर अपने जुमला मेहमान गिरानी का, जिन्होंने वाकई मौसम की शिद्दत और हिदत को कबूल करते हुए हमारी इस दावत पर नदैत कही और यहाँ तक कदम रंजा फरमाया, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जुमला अहबाबाद गिरानी जो मकानी मेजबान की हैसियत में यहाँ तशरीफ फरमा है, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने सिर्फ एक मिसाल बनकर तीन चार बजे से यहाँ बैठ कर इंतजार की जनता गुजारा की और मैं इस पर आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं नौ मुंतखब वाजिब नाता के अहदेदारान को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और इस बात की तवक्को करता हूँ कि सहाफत की दुनिया में एक नफ्स बड़ा जहरे कत्ल की हैसियत रखता है और एक नफ्स बड़ा गाली की हैसियत रखता है और वह सख्त सहाफत है, कभी जाती मकासद की लिए, कभी जाती मकासद की खातर और कभी किसी जाती मकसद की बर्फबारी के लिए इस अहदे को, इस हैसियत को, इस फोरम को हक तौर पर इस्तेमाल करना और मफादात हासिल करना। मैं ये सब लोग नौजवान हैं, मेरे अजीज हैं, मेरे भाई हैं, मेरे शागिर्द हैं, मेरे दोस्त हैं, लेकिन अगर यहाँ खाने में भी कभी कोई सोच किसी के हम मौजूद हो तो मैं उसके सुनिश्चित करूँगा कि वो अपने दिल से उसको खोज डाले और एक बार फिर मैं आप सब आवाम का और बतौर खास जो आशिया नशीन आए खास हैं और बतौर खास अलमास गहानी साहिबा जो एक से जुमला खवातीन की नुमाइंदगी करने के गर्व से यहाँ तशरीफ फरमा है, मैं उनको भी तहसीन की निकासी देखता हूँ, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और इसके साथ ही मैं इजाजत चाहता हूँ वाखिर दावना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और सावक सदर अकबर ताजमा वजीर अमर राजा का शुक्रिया खुशी अदा करता हूँ कि वो बीमारी की हालत में हमारे को बहुत मिल रहा है, एक दफा को केईं शेर उन्हें लंगड़े जड़े पैंच कैद होने सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगी, गले में प्रॉब्लम है, आवाज़ नहीं निकल रही, मैं इसलिए इंतहाई मौके से तमाम नौजवानों को इन्होंने तारफ किया इन्होंने क्या तारफ है नहीं वो गांव दाए में गलना चापी गया ना उसे समझ नहीं आई सदफ क्या नून लीग ने पार्टी ने आप सबको मैं नहीं पता पेश करती हूँ
मेरी तबीयत आज ठीक नहीं थी, लेकिन आप लोगों की इन्विटेशन में इतना ज़्यादा खलूस था कि मैं खराबी से के बावजूद भी मैं इग्नोर नहीं कर सकी और बात कर सकूँ। मैं इसी तरह से जाना चाहती हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج جن حضرات نے بیٹا بچتا کی آبادی بنا کر سبق کا جو مجھے شان سے نظر ملک صاحب मैं अपनी जानब से उन भाइयों का जिन्होंने आज हलफ लिया गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ हलफ की कोई अहमियत नहीं होती। इसको एक एक पता करेंगे आप एक ऐसी तकरीब एक नुमाइशी तकरीब रूटीन में लेने वाली कि जी ये मुर्दार बन गए उन्होंने खरफ किया और अब वो आकर चले गए अपना काम काज शुरू करने के लिए। अब हल्फ की हमारे दीन के अंदर और सख्ती से जो पाबंदी की गई कि हल्फ पूरा उतरना कोशिश ये कर रहे हैं कि हल्फ लेने की जरूरत पेश ना आए कचरा दे आ गया उसी जमाने लेकिन हल्फ पर जो है पूरा उतरना। और जैसा कि आपने अपने हल्फ में कहा कि जो मानते मेरे स्पोर्ट होगी बात यह कर सुन वसलम ने जब इस्लाम की दावत दी थी उन्होंने ये नहीं कहा था मक्का के लोगों को भाई मैं पैगंबर हो गया मुझे मान लो। तो उन्होंने मुझे उन्होंने पूछा था लोगों को ऊपर चढ़ के पहाड़ी पे कि मुझे साधक मानते हो लोगों ने कहा ना तू हमारा भाई है मुझे साधक मानते हैं। फिर पूछा था मुझे अमीन मानते हो कहा हमारा भाई तो अमीन है। अपनी जात की ये दो खसूसियात सामने रखकर फिर लोगों को जो है ना वो अकीदा होते हैं। अब अमीर जो है वो माल का भी है वो सोने का भी अमीर है कि जिसका उसे हल्फ लिया। इसलिए मैं ये समझता हूं कि आपकी जो है ये भारी जिम्मेदारी है
कि इसमें जो आपने पढ़ा इस दौरान जो आपको अपनी पेशा वाराना सलाहितों में जो मुश्किलें पेश आएंगी जितने नाते हैं, हम इंसान है ना, एक माशरे में रहते हैं, प्रेशर पड़ते हैं मुख्तलिफ किस्म के, उस दौरान अगर कलम लड़का भी सकता लिहाज भी किया जा सकता है, आदमी डर भी जाता किसी मुखालिफ गरीब से, उसको भेजा भी जा सकता है, क्योंकि इंसान है ना। तो ये बहुत सारी आजमाइशें हैं, इसमें साबित कर दबरे लेकिन जो दूर तो इसलिए मैंने आपसे ये बात की कि इसमें अंत की जाइए जिसके अंदर। अब बात यह कि जमहूरी माशरे के अंदर एक फराई माशरे के अंदर देखिए साबित वादन का भी नाम है, माशरे में वादन पैदा करता है, जब पैदा करती है, अभी प्रधान साहब बैठे वो साफी करता है और साफत करती है, बादशाह में किसी फरमा में आपका शायद नाम लेना भूल गया था वादन साहब के, एक्सेसिव जो है ना वो कमिट की जाती है लोग यहाँ पे करते हैं, कानून का काम नहीं, पैसे के जोर पर, बदमाशी के जोर पर, ताकत के जोर पर, खड़बैजी के जोर पर, बड़ी बरादरी छोटी बरादरी, अब लोगों को डर लगा रहता है कि अगर हमें कोई जाती है तो अखबार में बात आ जाएगी, ये भी एक दौर का नाम है, एक्सेस को रोकना माशी का कमर का है। तो मैं ये समझता हूँ कि फिर यह है कि सरकारी मुलाजम भी घबराते हैं, जाय साहब भी घबराते हैं जी, अगर साफ का शौक ना हो तो वो भी खुला काम शुरू करते हैं, सच्ची बात है, हुक्मरान घबराता है इस बात से, गाजर घबराता है इस बात से, नागपुर के मामले तो ये सारी चीजें माशरे के अंदर अमन को कायम रखती हैं, इसको तवाज़ुन को कायम रखती हैं। मैं ये समझता हूँ कि साफ़त जो है ना जो आप प्रोफेसर सुदूर कह रहे थे कि ये किसी भी जमहूरी माशरे की कामयाबी के लिए, किसी भी फलाह माशरे की कामयाबी के लिए एक अच्छी और साफ सुथरी साफ़त जो है वो उसके लिए एक प्रामाणिक की हैसियत रखती है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि और फिर जिम्मेदाराना साफ़त, यहाँ आज मैं सुबह जब यहाँ निकला तो अखबार में खबर थी किसी खबर रसान एजेंसी के हवाले से कि मुस्लिम लीग नून ने एक बुजुर्ग कौमी असम्बली के मेम्बर की मुखालफत की है बरादरी की बुनियाद पर, तो उसकी जो मुखालफत है उसको बड़ी रास आ गई कि उनको वजारत पूरे पिछड़ी गए कि गैर अहम वजारत के मुकाबले में जनता अहम वजारत कर रही है। अब ये शर्गेजी है, खबर नहीं शर्गेजी है कि आप माशरे के अंदर फसाद पैदा करें, बात यह कि क्या बुजुर्ग का गुनाह है, कोई रायपुर को ना गुनाह है, जाट को ना गुनाह है, कोई और भी कोई भी जमीन नहीं। अब जब आप इस तरह की खबरें देखकर माशरे के अंदर जब फसाद पैदा करने की कोशिश करेंगे, बात यह हुई कि मैं बिहारी वहां अपने हल्के में चला रही ऊपर जाना था, सुबह हम इतने थे वो गाँव में फिर थोड़ा सा था, अब मुझे नहीं अच्छा लगता ये नाम लेने की बरादरी की आदत नहीं है, वो मेरे बरादरी का गाँव था, वो लोग भी शामिल भी हुए, तो फोन आ गया कि जी मुजरबा से जी अखबार में खबर लगी है, क्या लगी है जी इस पर को पूजा कर दी से खतरा, मेरे कृष्ण को नहीं पता, ये मैंने जुड़ा ही नहीं था, ये गुफ्तगू ही नहीं उसको याद था, जब मैंने अखबार को नोटिस भेजा उसने कहा कि आपने कहा था मुजावर कर दी, मैंने कहा मैंने वो भी नहीं कहा भाई, मुजावर कर दी भी नहीं कहा, क्यों आप एक गलत खबर मुझसे मनसूख करना चाहते, वो मुझे पता उस शरारत का कौन था पीछे। आज मैंने अखबार के एडिटर साहब को कहा कि ये क्या खबर आपके अखबार में है जी फलाने, मैंने कहा जी आपकी जिम्मेदारी है ये कि आप जिम्मेदाराना साफ़त को जगह देंगे इसमें, वे कल भट्टी साहब को कहा निकाल कर एक पैगाम भेजो मुझे अब आ जाएगा अखबार में, देखिए ना कि उसकी जो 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 अखबार की जो एडिटर है उसकी भी जिम्मेदारी है कि वो देखे कि ये खबर जो है माशरे के लिए बेहतर है कि नहीं, ये तो नहीं है कि जो मर्जी करता फिर अखबार में आ जाए।
उससे सुर्खियां भी लगाई जाती है, ऐसी चीजें खबर होती नहीं ऊपर सुर्खी लग जाती है। अब उसमें आपका ताल्लुक तो नहीं है, एक साफी का तो वो भी इसी फील्ड से ताल्लुक रखता है, लेकिन वो किसी और जगह बैठा है। इसलिए मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि जिम्मेदाराना सियासत की इंतहाई जरूरत है इस मुल्क के अंदर। अब ये पाकिस्तान में जो कुछ हुआ, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात करूँ, प्रिंट मीडिया की, दो खातें लाई गई दक्षिणा ना, वो कुछ ताल्लुक लगभग उतना का काम है इसके साथ इलेक्शन के साथ ही। उन्होंने कहा जी कि ये तो बड़ा था, तो होगा 10 तारीख को चांद गिरे लोग हुआ ही नहीं, उससे वो टाइम ही थोड़ा निकला, वो टाइम ही नहीं उसका। कहा जी फलाने आदमी को सीधे ज्यादा मिले को खुद ही नहीं बना पाएगा। कल आज एक और था कुछ लोग किस तरह से कहा कि नवाज शरीफ ने जिस टाइम पर वक्त लिया, वो हलफ लिया, वो टाइम ठीक नहीं, शहबाज शरीफ ने ठीक टाइम बैठे। अब बात यह है क्योंकि ये कोई मिलाई प्रोग्राम तो नहीं हो रहा ना, ये सियासत की एक एक उसी का हिस्सा है ना प्रिंट मीडिया भी। अब बात यह कि मुल्क के अंदर क्यों इंतजार फैलाया जाएगा, क्यों बात की जाए, यानी वो एक साफी हैं लाहौर में एक बड़े उसके टीवी के प्रोफेसर साहब, वो पुख्तून ख्वाब पढ़ते पुख्तून हवा खैर ही पढ़ सकते हैं। और एक और मुंतखब, अब आपको पता है एक मुंतखब भी एक मुंतखिब भी है, ठीक है जी, ये दो चीजें अलग अलग है। वो मुंतखब को मुंतखब पढ़ते खैर ही पढ़नी आती है। वो कह रहा है डॉक्टर साहब पूछ रहे हैं कि जनाब आप फना साहब का हल्फ जो है वो प्रेजिडेंट साहब यहाँ कर उनका हल्फ लेंगे इसमें हॉस्पिटल में या ये साहब जाएंगे अस्पताल में। अब बात यह है कि इस तरह की खबरें जो है ये मैं आपसे करूँ, मैं हिंदुस्तान गया दो बार, हिंदी तो आते नहीं, तो अखबार वहाँ आता नहीं था, तो अंग्रेजी अखबार पर कहा हिंदुस्तान टाइम्स, यानी जो बूथ पर खबर है वो अखबार की है, टीवी की खबर का कोई एतबार नहीं है वहां पर हिंदुस्तान में करता, उसकी कोई अहमियत नहीं, कोई नहीं देता। और वहां पर बयान नहीं है, वहां पर खबर होती है। अब बयान और खबर में फर्क है, ये बुनियादी बात है। अब जो मैं कहता हूँ ना कि जो खबर है ये बुनियादी चीज है जिससे आप और मतलब है आप माशरे की खिदमत कर सकते हैं। अब बात यह है कि अंसारावासी साहब है, मैं तो कभी नहीं उसका किया कि अंसारावासी मध्य वैसे लिखा होगा, उसके अपने इंटेग्रिटी है उसकी कि वो अपना उस पर नहीं था कि काम करता कि नहीं, ये जो उसने इंजाम लगाए ये गलत होगा शायद पसंद क्या बात, ये मैं आपसे करना चाहता हूँ। और मैं आपका बड़ा मदा हूँ कि हमेशा जब भी मैं आया बड़े साहब बैठे हुए यहाँ पर, यहाँ जो है वो खबर जो है वो ठीक थी और बड़े अच्छे सवाल भी अक्सर मुझसे किए जाते थे और बड़ी अच्छी जो है वो गुफ्तगू जो है वो होती रहती है। आप लोगों का अपना जो एक मैार भी है, जब आप जाते हैं किसी से कुछ पूछते हैं फिर यह है कि जब आप उसको जब तक तहरी मिलाते हैं उस जबानी बात करते हैं उसकी भी अपनी एक अहमियत है कि आप उसको किस तरह से खबर में लिखते हैं बयान करते हैं आगे से, यानी एक लोगों को नीचे जाने से उसका सारा जो है ना वो उसका जो नफ्स मजमून है वो बदल जाता है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इसमें ये है कि अपना आप इसको इसका ख्याल रखें। अब बात क्या है जो मैं थोड़ी और बंदे बाद में एक बार मेरे सामने भी दर्द हो गया, फिर ये था कि उनका क्या होता था, मैंने लस्सी भी पिया मक्की की रोटी भी खाई लेकिन मैंने नींद का बड़ा सख्त मुकाबला किया, यहाँ पर मैं बैठा हुआ था नींद नहीं आई थी सर में दर्द। अच्छा वो अपना एक और फेसबुक भी मुसीबत है, ये कत्ल करवाई दी मैंने, ये बड़ा खतरनाक काम है फेसबुक, तो आपको सुनाता हूँ। वो उससे हम लाहौर से क्या मियाँ सामने वाली बात, अब वो लाइट है तो सारी इधर से मैं लाइट पर देख नहीं सकता, और मैं सुबह अगर ये कश्मीर और कमर से निकलूँ तो मेरी आँखें बंद होती तो मैं वो कहने को जाता हूँ उसकी सन ग्लास का, अब वहाँ से पढ़े तो मेरी आँख बंद हो तीन चार दिन ऐसा मेरा ख्याल है ये जो वजीर प्लानिंग है वो भी तो ठीक बार में लगा दिया सोए हुए। वो अब मुझे सिगरेट पीने की आदत है बाद बात यह है कि सिगरेट जो है देखिए मैं आपसे कर दिया, अब आप बता रहा शराब लोग छुप कर पीते मुंह काला छुप कर करते रेशन लोग छुप कर देते ऐलानिया नहीं होता, अब सिगरेट ऐसी ये ऐलानिया बात है उस पर तो एतराज लोग करते हैं ये मुझ पर कि सिगरेट पीता है। अब वो बात यह थी वो किसी ने लिखा ये फलाना पोड़ रही है फलाना फलाना, मैं उसको कहा पुत्र जी तुम मेरे मुंह पर बोलो ना
फिर मैं तुम बताऊंगा मैं कौन हूं। यहां तो इतना खराब हो गया हुआ है उसे, तो बगदाद इलेक्शन था, एक दिन मैंने उसको इंटीमेट लिखे के जी अल्लाह इमरान खान साहब को जल्द अज जल्द से तैयार करे, क्या ही अच्छा होता अंग्रेजी था वो लिखा हुआ, उसका मसूलिया था कि ये कहते कि मुझे अल्लाह ने बचा लिया, वजह से ये कहते मुझे उसने बैठने पे को क्या मैं वो जो थी वो बुलेट प्रूफ जैकेट ने बचाया, अल्लाह ने बचाया। उस वक्त वो मेरे पीछे पड़ गई, वो मैंने कहा यार मैंने गुनाह क्या किया, मैंने कहा वो उसको ये बात कहनी चाहिए क्या वो अल्लाह से बड़ा, फिर हुआ ना ऊपर भला ऊपर अल्लाह नीचे भला, फिर ना हुआ ना सारा। तो कहने का मकसद ये है कि ये फेसबुक बड़ी खतरनाक चीज़ है, मैं आप सबसे ये बर्बादी लोग मैं अगर आप मुझे भट्टी साहब गाली निकाले मेरे को ऊपर खड़े होकर मैं आपको छोड़ूंगा, ये मैं आपको निकालूंगा आप छोड़ेंगे, तुम्हारा मेरे कहने का ये था। और फिर ये मैं आपसे अर्ज करूँ, उस वक्त मैंने देखा कि दाई एहसास कंपनी के मालिक लोग लैपटॉप मिल गया उसके वो अपना गुब्बार उतारते रहते बजाय इसके अगर तुम कंट्रीब्यूट करें इस माशरे के लिए पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन उसके लिए कुछ तजावीज हो। मैं ये नहीं कहता किसी पर लुटचीनी ना की जाए, लेकिन यह है कि अब उसने लिखा कि मियां नवाज ने 15 लाख की शेरवानी सुनवाई है, वो किसी ने कहा वो किस दर्जी बेचारे ने कहा वो आपने भी देखो दर्जी ने कहा 15 लाख की, 15 लाख की भी शेरवानी। अब मैं आपसे कहना चाहता था कि आपकी जिम्मेदारी है उसकी, क्योंकि हमारे यहाँ प्रिंट मीडिया पब्लिक उसमें कोई नहीं होती जाता, आप सुन आप क्योंकि उसको आप सामने देख रहे होते लाइव भी चलता है, वो बढ़ गया, लेकिन जो खबर है वो अखबार भी होती है अभी दुनिया में भी होती है। एक बार यह हुआ कि वो इसका जो सीनियर बुश था उसको फूड पॉइजनिंग हो गई, CNN वाले उसको मार गए थे, तो बाद में कहा ये मादर चाहते हैं वो उनको उसको जापान में गया था तो उसको उन्होंने कहा ये फारग हो गया। तो मैं जो आपसे करना चाहता था कि आप हजरात की जिम्मेदारी है, देखिए इधर मुस्लिम सियासी जमातों से लोग बैठे हैं बेशक कोई तकसीम होती है, लेकिन हमारा मुफाद दूसरा क्या है इस रियासत के अंदर, मतलब मैंने पाकिस्तान सर्विस के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील की वो उसका मुकदमा हुआ, मेरा कोई जाति मेरा कोई बेटा बाकायदा PSC में जाने वाला नहीं, वो हमारे रिश्तेदार धर्म के बच्चों के लिए ही नहीं पढ़ती नहीं है जो PSC में जाएगा, जो मेरे करीब रिश्तेदार हैं। तो मैं आप सरकार में सबके लिए बात करता हूँ, मतलब जो आदमी 30 साल तक जिसने नौकरी करनी है वो सेकेंड ग्रेड पर जाएगा, ग्रेड 21 लेगा, ग्रेड 22 लेगा, वो कैसा होना चाहिए। अब ये आपकी भी जिम्मेदारी, मैं आपसे कह रहा था इन चीज़ों की तरफ आप गौर फिक्र कर पाई, बहुत इसमें कोई नो लीग या एंटी पीपल्स पार्टी या किसी के कोई ताल्लुक नहीं इस बात, एक शेर ही कैसे अब अगर हमारे यहाँ को उधर वो जो पैसे का बड़ा पत्थर अब ये कहते हैं यही बोलने दो जाएंगे मिलेंगे उनसे इंशाल्लाह ताला के दे ताकि जो देख में आप देखिए बात यह है आपके ऊपर नहीं पड़ती, ये थोड़ी सी कर्जाई में पड़ सकती है वहाँ बाद में डेढ़ डेढ़ दो दो घर की पड़ पड़ती है जहाँ आबादी है, बच्चे 3 महीने सर्दी में स्कूल में जाए नहीं पाते बाहर बैठे कैसे किस तरह इंतजाम दे यानी तालीम के बाहर के इंतजाम कर सकते हैं, हम कहते हैं स्कूल बना लो 800 से ऊपर स्कूल है जो जिनका काम ही शुरू नहीं हुआ, 1,000 के करीब स्कूल है जिनका काम रुका हुआ थोड़ा बहुत, या टेंडर हो गया और उस पर अमल कर दिया 1,800 रुपये लिए तालीम ही जानी थोड़े तो नहीं। तो ये मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि ये वाक्य ये इसको आप हाईलाइट कर सकते हैं, उसके बाद देखा जा सकता है किसी का बुरा भला कह हो गया उस दिन ये हुआ कि सोचते नहीं है समझ गया नहीं, वो मेरे से बात कर रहे थे कहने के लिए आप कितने भी बड़े हुआ है आप आगे से बात करें, मैंने कहीं गुजारिश है तो मैं ऐसी बात नहीं, मैंने कहा अगर आप मुझे ये कहेंगे कि आपके वाले साहब जा रहे हैं मैं कहूँगा हाँ जी मेरे वाले साहब जा रहे हैं, अगर आपने कहा आपकी माँ का खसम जा रहा है मैं आपको सिर्फ फटूंगा रिश्ता वही है, बात करने का भी तरीका है। आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि इसमें किसी की मुखालफत के बगैर किसी को लान तान के बगैर यह आपकी जिम्मेदारी है,
अब बात यह है कि कल आज अखबार में पढ़ा था जी मेरे बारे में कहा गया था जी मैं अदालतों का मुखालिफ हूँ, और खुदा जिसने मुझे बयान दिया अल्लाह को जाकर भट्टी साहब आपके सामने कहता हूँ, मुझे पुल नहीं है ये जो लकड़ी वाला पुल जो है ये जो सिटी सरकार से हमें लगता है, मैं वजी अजम थे वो साहब मेरी गाड़ी पे बैठे, मैंने उनको कहा मैं ये करने वाला हूँ कुछ ना कुछ करूँ, मैं कहा बिल्कुल तुम करो हम तुम्हारे साथ हैं। तो मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ मैं उस बात को जाना नहीं चाहता है, मसल मैंने अभी ये नजारे साहब की शीख आए जो ये जो हुक्मरान है उन्होंने ये मुझे खराब करेंगे कहा जी फर्म घर में बुलाया था मेरी पार्टी में, मैंने कहा बड़ी अच्छी बात है मैंने बुलाया था कमाल क्या मेरे कहने पर है। अब बात यह कि हुए हम उनसे मिलेंगे सदर पाकिस्तान से, इसको छोड़ी होगी सदर पार्टी सदर पाकिस्तान के सदर वो, मैंने उनसे कहा जी कि ये तो आज का दिन नहीं है हमारे भी कुछ खाया जाता इसमें ये आई नहीं होगी तो हमें उसके वक्त तो थोड़ी देर बाद जदारी साहब ने कहा फरेंद साहब ने कहा मजीद साहब को और उसको हमारे सदर जो है याकूब साहब परदेसी इनको कहा वो बात सच्ची है मैं आपका वैसे बुरा ना मनाया मेरे दोस्त के वो लुंडे दाद और गंजे आ गई ठीक है उन्होंने कहा जी कि अगर ये राजा साहब इजाजत दे तो मैं आपसे आने को तैयार हूँ, हमने कैसे पाकिस्तान के सदर कह सकता हूँ तो नहीं जी आप नहीं आ सकते ये मुमकिन नहीं है दुनिया के लिए, कोई कश्मीरी नहीं ये बात कर सकता ये पाकिस्तान का सदर आ रहा है वो नगर मैंने कहा आप मेरे भी सदर है, मैंने कहा जब आप अदालत में दाखिल होते हैं मेरे भी सदर है कोई पार्टी शार्टी की बात नहीं है आप पाकिस्तान के सदर तश्री का है। तो वह एक मसला हुआ हम चाहते थे कि पी एस सी जो है वो ठीक हो जाए, मुझे मौसूफ ने कहा नाम लिए बगैर मैं कहता हूँ क्योंकि आपका फंक्शन है इसमें वो लोग भी बैठे हैं, उन्होंने कहा कि आप उनके सामने बात करना था कि मुझ पर प्रेशर कम हो जाए, मैंने बात की उनके साथ फिर इंसान इसी पी एस सी के हवाले से, मैं कहा जी शायद मौसम से पूछे कि ये ठीक है अगर ये कह देते हैं ठीक है मैं अपनी बात वापस ले लूँ। अगर मैं आपसे करना चाहता हूँ कि ये बड़ा संगीन मामला है, कुछ और मामला भी हैं ये अभी वक्त नहीं है अच्छा आप इन बातों का वाला दिया उसको आपसे गुफ्तगू भी करूँगा कि हमारे को हालात ठीक नहीं है इधारों के लोग को प्रॉब्लम पैदा करना चाहते आप इधारों की अपनी जिम्मेदारी को मैं आपको आईन कानून का क्या इसलिए मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से अपना ये जो अभी देखिए ना मसलन ये आपने कोटली में जो हड़ताल हुई इसके बिजली के वाले सुमीरपुर में जो और उसको प्रेस ही सामने लाया ना, मैं तो नहीं था यहाँ पर मुझे तो नहीं पता या कैमरा लाया या आपको अखबार लाया खबर लाई कि कोटली में इतना बड़ा जबरदस्त बना रहा है। अब बात यह है लेकिन बात यह है कि मैं उस दिन जब बोलते प्रेजेंट हाउस जी जैसे मैं इनकी मियाँ साहब के हस्पताले थे वहाँ एक सिक्योरिटी का अफसर मिले जो वापसी जो है इज्जत करने का और भी तरीका है घुटे पकड़ने से नहीं होती। बात यह है कि ये कहते हैं जी कि पंजाब को इसलिए गैस कम मिली है कि पहले जिस जहाँ से पैदा होती है वहाँ लोग फिर देनी पड़ती है, तो अगर हमने मंगला के बारे में ये बात करें तो क्या रोड से लग जाती है पहले दो लाख की सुविधा हमारी भी तो पूरी करूंगा नाराज होने के हमारे मियां नवाज शरीफ साहब नाराज रहेंगे तो ख्वाजा आसिफ साहब नाराज दो बार होना जी इससे कौन सी बात है आपने अपना हक मांगना है इसमें क्या बात है। मैं मियां नवाज शरीफ का शुक्रगुजार हूँ ये भी आप शर्त करूँ किसी की अच्छी बात याद रखें हम वहाँ गए लाहौर वो जो तबलीग का मंसूर लिखा जा रहा था वो तलखीर भी मेरी बड़ी जबरदस्त इंसान की जो तबलीग खतान इनके साथ
और मियां साहब ने ये बात कही आवाज़ें बुलंद कि हजरत मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि आइन के जो चौहत्तर है इसमें काउंसिल की जो शक्ल है इसको सामने रखकर आजाद के अवाम को भी पाकिस्तान की मुमलिकत से कुछ ले जा सकता, इसको खत्म करना पड़ेगा। और हमने पता कौन सा मंसूब है चीजें लिखवाई, इसमें परेशान होने की क्या बात है? वो लोग मेरे बात को घूर घूर कर देखेंगे कि ये क्या कर रहा है इधर बैठा हुआ। मैं अपना देखे जी वो ऐसे तो नहीं आदमी होता आप है जी, मैं बिजल बिला तरफा फौजी हूँ पाकिस्तान के, बिला तरफा मैं फौज भी कभी बिला तरफा मैं पेंशन देना कहना मैं ये कोई प्रमोशन तो बिला तरफा क्या होता है? वो सब तरफादार होते भाई, मैं असेंबली का मेम्बर मैं तरफा ले रहा हूँ जी, मैं कोई भी तरफा फौजी नहीं हूँ मुस्लिम लीग नून का ये आवाम का, मुझे भी पता मुराद मिलती है, मैं को नहीं जी मैं बिला मजा काम करता हूँ, मैं तो मजा लेता हूँ। और ये बात है ना हम अधेलू भरेंगे, ये क्या मतलब है कि हम अधेलू भरेंगे? मैंने सुना तो नहीं, मुझे किसी ने सुनाया हम अधेलू, क्यों हम अधेलू भरेंगे? कमाल बात हो गई, मैं भूखा रहकर तो लोगों को मतलब है वो कहता हूँ फलाना काम, ये वो सोच है गुलामाना सोच, ये गुलामाना सोच है और मफाद परस्ती की सोच है, हुक्मरानों को खुश करने की सोच है जिससे हम आजाद के लोगों का हक वापस नहीं दिला सके, भारतीय के लोगों को हक नहीं मिल सका, उनकी हैसियत का तय नहीं हो सके, ये सोच ले इसको खत्म करने की जरूरत है। आप करेंगे करना तो पार्टी लोगों का जमीन की शक्ल में, अखबार में खबर की शक्ल में, कलम की शक्ल में जो लोग लिखते हैं कलम का, ये क्या बात है? इसलिए मैं आपसे करना चाहता हूं कि बिजली जो है अगर सिंध में उनको गैस पूरी करने के बाद पंजाब में दी जाती है, हिंदुस्तान में दी जाती है, तो फिर हमारी भी बिजली पूरी करके जो फालतू बैठी वो दी जाए बिल्कुल। और मैं आपको ये भी बात बताना चाहता हूँ, मुझे कल मेरे ना वो राय साहब ये म्यूनिसिपल परेशानी भी गुजरी और वो मैं इंशाल्लाह कल वो मैं हमसे शक्का तो नहीं शाम को परसों भाया सकता, ये जो नीलम जेलर का मुआयदा करना चाहते हैं मुजफ्फराबाद को जो पानी देना चाहते हैं उसमें से ये ऐसा है पेट में रखा हुआ है, हमने रखा था 18 क्यूबिक पानी में मतलब मेन सीजन में आया, ये करना चाहते हैं तो 12 या 13 तो आप इंसान को दे देना मौका कि तुम और पानी ले जाओ, हमें जरूरत ही नहीं है भाई, आप जितना कम पानी मांगेंगे इसका मतलब आपको जरूरत ही नहीं है, अजीब बात है ये। और ये खुफिया अगर करना चाहता मुझे कल पता चला कि यहां से करो, ये अगर कल हिंदुस्तान के आ सकेगा तो फिर अब मैं आपसे करूं कि वो इंतहाई खतरनाक बात सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर लिया कि सारे दुनिया कनेक्ट करवा दो, हिंदुस्तान का पहले से मनसूबा है इसको चिनाब खराबी में डाल कर ये पानी राजस्थान पर ले जाएंगे, अगर हम 55 किलोमीटर की बना सकते हैं टनल ये नीलम जेलम वाली, और उससे तो बेसिकली गलत बात थी, हमने हिंदुस्तान को मौका दिया, रना फ्लेवर पर आप जितनी मर्जी बनाए ना, रना फ्लेवर पर हम हजारों मेगावाट जो है बिजली पैदा कर सकते हैं नीलम से लेकर ये नीचे तक उनकी दरिया पूंज आप आगे से पैदा कर सकते हैं, लेकिन यह कि यहाँ को पूछने वाले कोई किसी को फिक्र कोई नहीं बोलते पाकिस्तान में करना था, ये वो इशू है आप जुगाकर करवाएं पाकिस्तान बुलाए जुगाकर लीडरों को देखो रेटे हुए तो ये आवाजें करते हैं उनसे वो बुलाए आप सब कॉमन स्टाइल पर ऊपर डिपेंड जो है किसी को बुलाए मुझे बुलाए राय साहब सर बुलाए उधर से बुलाए उधर से बुलाए उधर से बुलाए हाँ भाई जवाब दो ये वो चीजें जिससे आप लोगों की एजुकेशन कर सके, आप लोगों के हकूक का तहफुज कर सके, आप लोगों को समझा सके, जो बात ही हुई ऐसा मेरे बड़े भाई मुझे अक्सर कहते रहते हैं मुताद हुआ करो मतलब फायदे की बात करते थे जमात की हमेशा, बाकी ये हुआ कि
वो जब मेरा वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब हो रहा था तो वो साहब बोले कि नहीं अभी इनकी किले रसानी बाकी है, ये पैसा बैठे थे मुझे आग लग गई थी, यार जो भी किले रसानी तो मेरी नहीं है, इन अगर आपने तो याद रह जाए मेरा हाथ उठा लिया, कहा इसमें बोलना नहीं है, यानी मैं तुम्हें फट फट कर मरूँ यार मेरी किले मैंने कहा कोई जो नहीं है ये पाकिस्तान के साथ साजिश की। अरे मैं आपसे करना चाहता हूँ कि देखिए बात यह है कि आपको होता है मैं वज़ीर आज़म बना या वज़ीर बने एम एल ए बना उससे पहले कि मैं ये करूँगा वो करूँगा ये चाहिए मैं ये चाहिए, जब इस मनसूबे जिले पर फायद कर उसकी बातें ना करें तो जब मैं वहाँ से फारग किया फिर भी याद आ जाए वो मसला, तो मैंने कहा कि इस पर रह कर क्यों नहीं ये बात की जाए, ये तो आम रवाज है कि जी आप आने से पहले बात करते हैं फिर जाने के बाद बात करते हैं, तो मेरा जमीर भट्टी साहब और ये जितने आप लोग बैठे हैं यहाँ पर अल्लाह के नज़दीक मेरा जमीर को मुतमिन और मुझे अल्लाह खबर कर उस बात का ये इम्तियाज हासिल है कि राज साहब जैसे दो चार और हजरात जो काबीना के अंदर थे या साथ थे इनके मशरे लेकर आप और लोगों ने मेरा साथ नहीं दिया, बल्कि ये राजन शीर साहब मेरे पास तजवीज़ देख रहा है कि आप इस्तीफा दे, पहले मैं अड़ गया मैंने हिंदू का नहीं, हम ये करते हैं कि हम इस्तीफा देते कि वो शख्स भी पीछे हटे आप भी पीछे हटे तो जिस तरह मैंने दिमाग ना हो कि ये सारे मशरे तो नहीं दिया, पर मैं जो आपसे अर्ज करना चाहता हूँ ये है कि ये आपकी भी जिम्मेदारी है प्रेस के लिए कि जो मुश्किल जवान को जो उनकी देख रहे यानी मैरिट का आज मुल्क के अंदर कोई मेरा जिक्र कोई नहीं करता है कोई सिरे से नहीं वो उसके मतलब प्रभावित हड़ताल की हुई थी तो लगाना था जब फिर से एक नंबर का ये तो फिर ना बात हो जाएगा। आप हुकूमत की कारकर्दगी पर सियासी जमातों की कारकर्दगी पर एनजीओ की कारकर्दगी पर एनजीओ का भी बड़ी जरूरी कारकर्दगी है, क्या कोई गैर क्या कोई तो काम तो नहीं कर रहा है, हमारी गुजरात की सड़कों को खोखला नहीं कर रहा था, इन चीजों पर आपकी नजर होनी चाहिए और आपका एक एक वो डिटरमेंट होना चाहिए, बात मेरी जरूरी हो गई है, मैं एक तो देखिए बात यह है ना कि हुकूमत का ये मतलब नहीं होता कि मैं आ जाऊँ तो मैं स्कूल से अपने घर के पास ले आऊँ, यही मेरे पास हथियार है, मैं नादरा का दफ्तर ले आऊँ अपने पास, मैं सभी उठाकर अपने पास ले आऊँ, और लाओ इसलिए कि जनाब वहाँ से मैं नौकरी निकल जाएगी उस पर मैं अपने पते लगाऊंगा, ये तो बात ये बनी इसकी स्थिति इसकी बातों को सामने आना चाहिए, हमें बात करूँ तो लोग कहेंगे कि सच मुखातिब करता है ये उस तो क्यों सही बात करता है, मैं खुदा शायद है मैं वज़ीर-ए-आज़म बना एक सिफारिश की वो भी सदारत मुल्तान खान साहब के कहने पर उनका नाम नहीं था नायब का भर्ती कर लूँगा जानी साहब का कहना मैं रुख साहब को जो डी सी से आके ठीक है उसको आप बुलाकर पूछ लें उसको मैंने सिफारिश की है ये इसको लगाओ उसको ना लगाओ, मैंने कहा कि मैं खुद फैसला मैं अपने आप पर करूँगा कि मैं सिफारिश नहीं करता हूँ हल्का इंतखाब करता हूँ, अब मैं आपसे करूँ कि इस तरह जो है ये मामला जो है ये खराब होते हैं इस पर जो है ये मामला खत्म होता है, आखिर में मैं रजब अजीब अकबर साहब की सत्याबी के लिए भी आप हजरात से कहूँगा कि दुआ करें उनके लिए आपके पुराने वो उम्मीदवार भी रहे, तो जो आखिर में ये बात है जो अल्लाह ताला की मखलूक के आगे
हम बैठ कर यहाँ पर बात करते हैं। अल्लाह में उसको कायम रहने की तौफीक भी अदा करे, पर जब कहते हैं उन पर अमल करने की कोशिश करते हैं। बात मैं आपसे याद चाहता हूँ, आपके फिर भी बात कराना करना आपसे याद आ गया। ये हमारे यहाँ आतंकवादी हो गया, ये सियासी मामला तो इस पर इनको मंजूर है, ठीक है कि लिखे ये सारे फ्रॉड करते हैं, सारे पहले वजीर फ्रॉड करते हैं, कोई तरह होता है बात होते हैं। मतलब मैं इलेक्शन था ना ये जब अपना, तो जो शहर का हल्का था एक जगह था, मैं वहाँ गया, उन्होंने कहा जी ज्यादा मैं लिखी, उन्होंने कहा जी, मैंने कहा मैं नहीं जाता यार, इनका मेरा आने जाने कोई नहीं है, तो मैं किन मुल्क के घर में फंसे पड़ेगी। उन्होंने कहा जी चले, मैं गया तो साहब खाना उनको, मैंने कहा जी मैं बिल्कुल फाते पढ़ने नहीं आया, मैं ये सिर्फ ये माशरती जो है ना रस्म अदा करके फाते के लिए नहीं आया, इसलिए कि ये फ्रॉड है। मैंने कहा ये जो मुझे पहले पढ़ कर गए थे जो उन्होंने इलेक्शन लड़ना है वो झूठ बोलते हैं। वो मुझे कह रहा जी पहले तो आपको वोट कई शहरों ने लंगड़े जड़े पे